अगर काले रंग का बलगम निकलता हो तो जाहिर सी बात है, काले रंग का बलगम से ही समझ में आता है कि हमारी बॉडी में पोल्यूशन की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। इसका मतलब है कि हमारी बॉडी में अगर धुएँ बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, यानी कि या फिर हम स्मोक करते हो बहुत ही ज़्यादा, या फिर जहाँ पोल्यूशन युक्त वातावरण हो, ज़्यादा पोल्यूशन हो, वहाँ हम रहते हो, तो इस कंडीशन में भी हमारे हृदय, हमारी छाती, हमारे फेफड़ों में काला धुआं ज़्यादा भर जाता है, जिस कारण से भी काले रंग का बलगम निकलता है। अगर काले रंग का बलगम निकल रहा हो तो इसमें बिना देर किए डॉक्टर को दिखाना चाहिए, चेस्ट एक्सरे कराना चाहिए, क्योंकि इसका एक रीज़न, क्या सबसे बड़ा रीज़न यही है कि बॉडी में काला धुआं या फिर ज़्यादा भर चुका है गंदगी, जिसके कारण सांस लेने में दिक्कत कभी भी हो सकती है, कभी भी अस्थमा या टीबी या ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम आ सकती है। यहाँ तक कि इसमें हार्ट अटैक आने का खतरा भी हो सकता है, क्योंकि रक्त नलिकाएँ जो हमारी होती है वो पूरी तरह से दूषित हो जाती हैं, फिर वो खून का संचलन सही से नहीं कर पाती। तो इस कंडीशन में हमें ध्यान रखने योग्य बात है कि हम उस कंडीशन में या तो उस जगह को छोड़ दें या फिर अपनी बॉडी को अंदर से साफ़ करें।